दोस्तों यह दोनों मुस्लिम लोग पैसे कमाने के लिए एक पेड़ के नीचे भगवान की फोटो रख देते हैं और उस भगवान के फोटो के पास पैसे और दिए रखकर चले जाते हैं। जिसके बाद वहाँ एक लड़का आता है और भगवान के पास पैसे रखकर अपनी मन्नत मांगता है। ऐसे ही वहाँ कई लोग आते हैं और पैसे दान करके चले जाते हैं। जिसके बाद रात को यह मुस्लिम लड़का और लड़की वहाँ आते हैं। वह सभी पैसे और भगवान की फोटो लेकर वहाँ से चले जाते हैं। लेकिन इन लोगों ने उन पैसों का क्या किया, ये जानने से पहले आप भी महाकाल के भक्त हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तभी इन दोनों मुस्लिम लड़का और लड़की ने उन पैसों से दिवाली की चीजें खरीदी और वह चीजें गरीब बच्चों में बांट दी। क्या इन लोगों ने सही किया, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना।